व्हाट्सअप वीडियो, वेलकम बैक टू अनदर रिएक्शन वीडियो। बहुत ही तगड़ी वीडियो आज। टाइटल ही भैया बहुत जबरदस्त है। मिथपैथ भाई का है स्नीजिंग 500 टाइम्स इन वन वीडियो। ओ भाई साहब, छींक समझ लो, छींक 500 बार एक ही वीडियो में छींक दिया भाई साहब। ये कैसे हो सकता है यार? 500 आजकल तो 5 बार छोड़ एक बार छींकने पे उठा के ले जाते हैं। वो छोड़ दो ना, ये लड़की वीडियो से पहले छींक देती है कई बार, तभी व्यूज नहीं आते हाँ, हमारे ये तो वीडियो है, पे। ये है। तभी हमारे वीडियो पे व्यूज नहीं आते। भाई अगर चैनल पर नहीं तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। मिथपैथ भाई की वीडियो बहुत अमेजिंग होती है हमारा भाई। गेमिंग चैनल भी। हाँ, मिथपैथ भाई हमेशा हमारा मजाक बना देता है जो भी हम वीडियो देखते हैं, कभी कैरी के थ्रू, कभी सांप के थ्रू, कभी रैट के थ्रू। तो भाई आपको कुछ नहीं करना, भाई के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में, भाई जाओ अमेजिंग वीडियोस देखो अगर अभी तक आपको पता नहीं है तो। और वीडियो एंजॉय करेंगे साथ में। लाइक कर देना वीडियो को, पहले क्या कर देना, लाइक। और अगर थोड़ी थोड़ी बकवास और बदतमीजी हमारी झेलना चाहते हो, मतलब इन अ फनी वे, तो आप गेमिंग चैनल पे आ सकते हो, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और इंस्टाग्राम पे इस लड़के को तुमने 7,000 सुपर करवा दिया है, देख रहा हूँ मैं। मेरे 4,000 नहीं पहुंच रहे, कोई ना भैया, वही है ना, वुमेन पावर, यस, वुमेन पावर। तो भैया पहले वीडियो एंजॉय करते हैं, देखते हैं 500 टाइम क्या हुआ है भैया, हमें तो समझ ना आ रहा। सस्पेंस ही होगा इसमें, हमारे फिर बेइज्जती होगी मुझे लग रहा है। रेडी सेट एंड गो। हेलो माइक चेक। कुछ महीने पहले मुझे सनरेबी का मैसेज आया था। वो मुझे 4 मिलियन सब्सक्राइबर्स के लिए कॉन्ग्रेचुलेट कर रहा था। उसने उस मैसेज में लिखा था कि इस साल हमारे 5 मिलियन सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। ये पढ़कर मैंने मजाक में कह दिया कि इस साल हम लोग 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स करेंगे, पर ये मजाक मेरे लिए एक चैलेंज बन गया था। आई डोंट नो कैसे, पर हमने एक्चुअली 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर दिए। अब ये साल गुड, ओके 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 ओके। नहीं है, ये बहुत इरिटेट करते हैं चीख आके जब रुक जाती है ना। मैं मास्क पहन लूँ क्या? भाई साहब मस्त है ना एकदम। तो जब ये साल चालू हुआ था तब मेरे कुछ 8 लाख सब्सक्राइबर्स थे, और साल के एंड में 6 मिलियन सब्सक्राइबर्स। आई थिंक 2020 मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट साल था। जो भी मुझे चाहिए था, जो सपने मैंने देखे थे, लाइक ये मेरा वॉलपेपर है, वो क्यूट बच्चा मैं हूँ। इसको हमेशा से फेमस बना था। जब मैं स्कूल में था, कॉलेज में था, तब से मुझे कभी भाव नहीं मिला था, किसी ने मुझे भाव नहीं दिया था। पर अभी इतनी बड़ी पैटीज की आर्मी हो गई है। जब मैं बाहर जाता हूँ लोग मुझे मिलते हैं, थोड़ा थोड़ा मैं फेमस बन गया हूँ। सो अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ये वॉलपेपर रखा है। ये मुझे याद दिलाता है कि इसका सपना था फेमस होना, और मुझे वो सपना पूरा करना है। इतनी सारी चीजें हुई पिछली साल, पूरा 2020 चला गया, लेकिन मैं हिंदी ठीक से सीखा नहीं। मैं हमेशा सोचता था कि मुझे एक बार बस टीवी पे आना है, चाहे वो 5 सेकंड के लिए क्यों ना हो। वो सपना इस साल पूरा हो गया। मैं इस साल यूट्यूब स्ट्रीमी अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट हुआ था। मैंने इस साल कैरी मिनाटी, तन्मय भट्ट, जाकिर खान, आशीष चंचलानी, अभिषेक बच्चन, ये सबके साथ मैंने कुछ वीडियोस किए। Hi. Hi. Just before we start, I want you both to know we know where you live. Even I know where he lives. बैकफायर, जब बात बैकफायर। जिन लोगों को मैं 3-4 सालों से फॉलो कर रहा था, उन लोगों के साथ आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। ये कैसे हुआ मुझे मालूम नहीं। 2017 में रास्ते पे चलते चलते मैं बियर बाइसेप से मिला था। मेरे हाथ तभी कांप रहे थे। मैं बियर बाइसेप का बहुत बड़ा फैन था। उसके पॉडकास्ट में बहुत टाइम से देखते आ रहा हूँ, और मैं हमेशा सोचता था कि क्या मैं कभी बियर बाइसेप के पॉडकास्ट में जा पाऊंगा, और वो सपना भी पूरा हो गया। जब मैं 10th स्टैंडर्ड में था ना, यानी कि 2013 में, तब मैं क्वेबल कॉप को देखता था। मेरा सबसे फेवरेट यूट्यूबर था क्वेबल कॉप। मैं दिन भर उसके वीडियोस का इंतजार करता था, उसको देखता था। लाइक मैं उसका बहुत बड़ा फैन था। तभी मैंने सोचा नहीं था कि 2020 में क्वेबल कॉप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करने लगेगा। भाई साहब, इतनी क्रेजी चीजें हुई है ना। हमारे चैनल पे 1 बिलियन व्यूज कंप्लीट हुए। 100 करोड़ व्यूज भाई साहब। सीख दे। अमिताभ बच्चन सीखने वाला है। हम लोग इस साल YouTube के टॉप ब्रेकआउट क्रिएटर्स में आए थे। इतनी एपिक चीजें हुई ना इस साल, इसलिए थैंक यू सो मच। तुम लोग ने जो सपोर्ट दिखाया ना भाई, कड़क सपोर्ट दिखाया भाई। आई नो मैं वीडियो बहुत स्लोली डालता हूँ। मैंने कुछ वीडियो शूट किए। नहीं, चीख मत। नहीं चीखा। जब बात बहुत ही बढ़िया लड़की। मैं बहुत चीख रहा हूँ। मेरे एसी भी चालू है, डोंट वरी, कुछ हुआ नहीं है मुझे। तो क्या हालचाल सत मैं हूं न्योन मैन, और आज हम बात करने वाले मिथपैट के बारे में। तो रिसेंटली एक खबर में पता चला है कि मिथपैट को हो चुका है कोरोना। मैं जाता हूँ जल्दी से जल्दी, मैं नाक काटने वाला हूँ आज। मैं बहुत कम वीडियोस डालता हूँ, लेकिन मैं और वीडियोस डालूंगा। बहुत अच्छे वीडियोस आने वाले चैनल पे। 2021 का सबसे बड़ा वीडियो, यूट्यूब इंडिया का सबसे बड़ा वीडियो मैं बनाऊंगा। अगर मैं चीखना कम करूँ तो मुझे तुम सब लोग के आशीर्वाद की जरूरत है। आशीर्वाद रहे। बाय द वे, नीचे कमेंट्स में लिखना तुम लोग का न्यू ईयर रेजोल्यूशन। मैं भी मेरा लिखने वाला हूँ, तो देखते तुम्हारा क्या होने वाला है। और अभी मैं चलता हूँ, और मैं मिलता हूँ तुम लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। भाई साहब कैमरे में घुसे भाई। अरे भाई वीडियो थी, बहुत मोटिवेशन। लव यू ब्रो यार।
अभी ब्रो गजब वीडियो, यस समझ रहे हो। ये थैंक यू भाई सबके लिए लिखा है भाई ने, कि मतलब एक एक सपोर्टर, एक एक आदमी के लिए जिसने भाई को सब्सक्राइब किया, जिसने भाई को सपोर्ट दिया। एक सेकंड, मैं भैया इस डिस्क्रिप्शन पढ़ूंगा, हर बार भाई डिस्क्रिप्शन में कुछ ना कुछ लिख के चले जाता है किस चीज़ का? इसी बारे में कि मैं मजाक कर रहा था या कुछ। तो 5000 टाइम भाई ने लिखा है, एक बार मैं देखूँ कुछ इन्फॉर्मेशन अगर वीडियो में भी दी हो तो। भाई कतई जहरी आदमी भाई, टोयोटा में ड्रीम सेंस नहीं। अच्छा नहीं टाइटल दिया है भाई ने बस 500 टाइम्स, सॉरी 5000 कर रहा था मैं 500 टाइम्स, लेकिन चीका भाई ने वैसे बहुत बार चीख दिया होगा, वीडियो में आ नहीं पाया यार, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाती। और एक दिल से कहना चाहूँगा भाई, जो वाली चीज़ थी ना कि इन्होंने शुरू में बोला था कि इस साल 6 मिलियन करना है, एक दोस्त ने कहा कि 5 मिलियन कर रहे हैं, तो भाई ने मजाक में कहा कि चल ठीक है, और 6 फिर मिलियन 6 मिलियन हो गए भाई। है ना। मतलब कि तुम सोचो 8 लाख सब्सक्राइबर से 6 मिलियन, 8 लाख लोग से ड्रीम 60 करो, लाख। ड्रीम के तो देखो पैसे भी नहीं लग रहे हैं ना, और क्या seriously, पता सच हो जाए। हमने क्या एम किया सपने था, पूरे होते हैं, बस थोड़ी सी हमने मेहनत करो। 2020 एंड में कितना सब्सक्राइबर हमने सोचा था 10,000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे मेरे, यार आप लोगों ने इतना प्यार दिखाया, 1 लाख सब्सक्राइबर करा यार 1 लाख क्रॉस हो गए हैं, तो मतलब समझ रहे हमारे लिए हैं। इसलिए मुझे ऐसा लगता है ड्रीम करो, क्या ड्रीम करो, देखो ड्रीम करो, मेहनत करो, हाँ। आपको ड्रीम से ज़्यादा ही मिलेगा अगर सब सही रहा तो। अच्छे इंसान में गलत मत करो। और भाई साहब मेरे को वो सबसे बढ़िया लगी, भाई कहता ना बियर बाइसेप से मिला था, ऐसे चलते थे, हाथ काँप रहे थे, और फिर एक और भाई बता रहा था कॉपल करके, तो उसके चैनल को देखता था, फिर बाद में उसी का कोलैब करने के लिए उसको इंस्टा पे फॉलो किया। अरे यार और मुझे वो अच्छा लगा अभिषेक बच्चन का, वी नो वेयर यू लिव। क्या था, वी ऑल्सो नो वेयर यू लिव। भाई साहब बैकफायर, मतलब कहते हैं ना कि अच्छा ये भी ठीक है। मतलब अच्छी थी, बहुत ही मोटिवेशनल और थी। भाई बहुत स्वीट है, मतलब हिंदी प्रॉपर बोल नहीं पाता भाई, लेकिन वो जो मजेदार एक्सेंट बनता है ना, पर क्यूट है, क्यूट है बहुत क्यूट है। और भाई यार दिल से भाई रिस्पेक्ट है कि भाई मेहनत करते हैं ना जब क्रिएटर, और जब सक्सेसफुल मतलब मैं से बताऊँ तो मैं इस वीडियो से रिलेट कर सकती हूँ। देखो बहुत सारे लोगों ने बोला कि मतलब 2020 ये है वो है, लेकिन कुछ चीज़ें अच्छी भी हैं। पहला कैस्पर आया, तो उससे हमने अपना गेमिंग चैनल शुरू किया, उस पर भी आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया, 26,000 करा दिए। कब शुरू किया था हमने? अगस्त में, जुलाई एंड में शुरू किया था, ठीक है, उस पर 26। फिर हमारा जो दूसरे चैनल का वो भी हमने एक तरह से बिल्कुल ही वो कर दिया था, लेकिन जो हमने दोबारा से उसको शुरू किया वो हमने 12 जून को हमने फर्स्ट ब्लॉग डाला था, इसी वाले चैनल को। तो इस पर फिर आप लोगों ने इतना प्यार दिया, और हमने उस ब्लॉग के साथ में डिसाइड किया था कि काश हमारे इस ईयर एंड होने तक 10,000 हो जाए। एक और 10 से हमें थोड़ा लगा यार 50 हो जाएंगे क्या, जब हमारे 10 क्रॉस किए थे। भाई आप लोगों ने 1 लाख कराया, लव यू ऑल गाइस। और एक और चीज़ दिल से कहना चाहूँगा कि आप देख रहे हो लोग कहते हैं छींकते हो तो काम खराब होता है। अरे भाई ने छींका, भाई के मिलियन व्यूज गए मैं इस वीडियो पे, यार तुम कैसी बात करते हो। हाँ देखा, तू ही बोल रहा था मुझे कि तू छींकती है। ओ भाई साहब, और 500 टाइम ओ भाई साहब, मुझे पर्सनली वीडियो बहुत अच्छी लगी, टच लगी काफी, क्योंकि बहुत थोड़ा छोटी सी, रिलेटेबल थी, इसलिए मुझे अच्छा लगा। क्योंकि आज मुझे वो चीज़ अच्छी लगती है कि जैसे मैं देखती थी ना कि फॉर एग्जाम्पल एल्विश को मैं कभी मुझे पता भी नहीं था, इतने यूट्यूब पे छोटी छोटी वीडियोस देखती थी, और आज जब एल्विश का कमेंट आता है, इवन डीएम भी कुछ भी रिप्लाई आता है ना, बड़ा तो क्रिएटर बहुत हमें अच्छा लगता है। मोटिवेशन, जब बड़ा क्रिएटर हमें कमेंट भी करता है ना, बहुत मोटिवेशन मिलता है। हाँ, रचित्रो ने किया था ना, रचित्रो भाई ने भी किया था कि डोले उधार दे दो, डोले उधार दे दो भाई अच्छा साहब, चिट डोले की चिट डोले भाई साहब। तो मैं उसके वाली वो समझ सकती हूँ कि फॉलो बैक, उसको इंस्टा पे फॉलो किया उसने, जिसको भाई यार मतलब ह्यूज रिस्पेक्ट टू ऑल द क्रिएटर्स यार, आप लोग बहुत मेहनत करते हो और ऐसे ही करते रहो। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में गाइस, टिल देन बाय, हैव अ गुड डे, टेक केयर, लव यू।